हेलो गाइस, ये है पल्सर N250 और ये इसकी थर्ड सर्विसिंग कराने में लेके गया था। थर्ड सर्विसिंग के बाद से इस पर इंजन नॉइस आने लगा था यहाँ से। इसके पहले इस पर कोई इशू नहीं था। बाइक चली थी 3500 किलोमीटर कुछ टोटल, और बढ़िया मैं सर्विस सेंटर लेके गया इसको। 40-50 किलोमीटर चला के सर्विस सेंटर तक गया और बढ़िया गाड़ी गई, कोई दिक्कत नहीं थी। इसके पहले कोई इशू नहीं था इस पर। लेकिन जैसे सर्विसिंग हुई है उसके जस्ट 10 मिनट बाद, मतलब हाईवे पे जैसे लेके आए हो, इस पर इंजन से कर्रे कर्रे का साउंड आने लगा है। खड़ी गाड़ी में नॉइज़ नहीं आता है, लेकिन जब बाइक चलती है ना, तो जैसे भी 60-70 की स्पीड में आती है, हर गियर का एक टॉप स्पीड होता है, उस पर आती है, तो इंजन से एबनॉर्मल नॉइज़ आ रहा है। अब हुआ क्या, 5 जनवरी को मैंने